नंबर 1, हल्दी और दूध का पेस्ट बनाकर चेहरे पर लगाने से चेहरा चमकने लगता है। 2, नीम के पत्तों को गुलाब जल के साथ पेस्ट बनाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे के छोटे छोटे दाने और पिंपल्स हट जाएंगे। 3, मुल्तानी मिट्टी में दही मिलाकर चेहरे पर लगाने से धूप से हुआ कालापन मिनटों में खत्म हो जाता है। 4, एलोवेरा को हाथ पर लगाने से हाथ चमकने लगते हैं। 5, खूब पानी पीने से आंखों के डार्क सर्कल कुछ ही दिनों में हट जाते हैं। तो ऐसे ही जानकारी के लिए